हेलो दोस्तों, आपको पता है इस टाइम डॉग्स के लिए बहुत ही फैटल डिजीज़ चल रही है पार्वो, और आजकल डॉग्स को बहुत ज़्यादा हो रही है। तो प्लीज़ आप अपने आसपास जो भी गली मोहल्ले में जो डॉग्स हैं, अगर वो उल्टी दस्त करते हैं तो प्लीज़ उनका ध्यान रखें, उनको ड्रिप ज़रूर चढ़वाएं पास के किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में या पशु चिकित्सालय में। आप ये देखिए, मैं भी एक स्ट्रीट डॉग को आज लाया हूँ, उसको पार्वो हो गया था और मैं भी इसका ट्रीटमेंट करवाने के लिए लाया हूँ। तो ज़्यादा खर्चा नहीं आता, 100-150 रुपये में आप एक डॉग की जान बचा सकते हैं। तो प्लीज़ इस टाइम प्लीज़ सपोर्ट करें इन डॉग्स को अपना, और बहुत ही फैटल डिजीज़ है, इसमें जान भी जा सकती है डॉग की। तो प्लीज़ इनका ध्यान रखें और प्लीज़ इनकी हेल्प ज़रूर करें।